शुभ सकाल दर्शक बंधु आज जनवरी मास 1 तारिख सोमवार। चलतु आज खबर पर नगर आज खबर पर ओडिशा लोकसेवा आयोग ओपीएससी द्वारा प्रचालित असिस्टेंट सब इन्स्पेक्टर अफिसर एएसएसओ परीक्षा फल प्रकाश पाई। 787 जन परीक्षार्थी कृतकार्य होती। 2022 मसीहा अगस्ट मास 27 तारिख डिसेम्बर मास 4 तारिख पर्यंत होता साक्षरताकार एवं प्रमाणपत्र जांच पर शनिवार दिन ओपीएससी द्वारा चूड़ांत तालिका प्रकाश पाई। सोशल मीडिया बहुत दृढ़ भाव में बढ़ी। छोट पिलांठारू आरंभ कर वृद्ध पर्यंत गृहिणी आरंभ कर कर्मजीवी व्यवसायी समस्त मध्य सोशल मीडिया यूजर्स आसी बड़ जरूरी खबर। गोटे भूल कारण आपण अकाउंट सबुदिन बंद हो पारे। सोशल मीडिया केंद्र सरकार एक नियम प्रस्तुत कर जो अकाउंट गत 3 वर्ष धरी खोला हो नही अकाउंट को स्थायी भाव में बंद कर दिया। प्राय सप्ताह पर दिल्ली गहना बाजार में सोना एवं रूपार पाइकारी दर ह्रास पाई। इंडिया टुडे खबर अनुसार वर्षर शेष में सोना और रूपा दर सामान्य कमी। भारतीय गहना संशोधन को अनुसार गुरुवार संध्या समय 10 ग्राम 24 कैरेट शुद्ध सोना दर 63,452 टंका रही। यह ह्रास पाई 63,332 टंका पहुँचला। सेहीपरि मो बस रे आउ 200 ई बस चलाचल निमंते राज्य सरकार एक घरोई संस्था जेबीएम इको लाइफ को 933.26 कोटी टंका देवी। यह संस्थार 9 किलोमीटर 10 मिनट लंबा इलेक्ट्रिक बस किणवा सह यार आवश्यक भित्तिभूमि निर्माण रक्षणाबेक्षण जीसीसी। नंबर 5 पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार जनवरी 5 बेलू किसी जिले में वर्षा होगा आकलन कर। जनवरी 5 तारिख केन्दुझर सुंदरगढ़ और मयूरभंज हालुका वर्षा होब।